हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर अन्नपूर्णा मैरिज पैलेस। हमारे पैलेस की खासियत है कि यहाँ पर अन्नपूर्णा माता खुद गेस्ट को अलर्ट करती है कि वो खाने को वेस्ट ना करें। आइए देखते हैं। As you know that our topic name is Annapurna Alert. Today we are discussing on this topic and we have also made a project. In India, around 40% of food is wasted by the people and today let's see how to improve that. आप सभी ये सोच रहे होंगे कि हमने यह आइडिया क्यों चूज़ किया। हम इंस्पायर हुए हैं अपने चेयरमैन श्री समुंदर सिंह लाठर सर से। उन्होंने हाल ही में जींद में एक विशाल भंडारे का आयोजन किया जिसमें उन्होंने लोगों से यह अपील की कि खाने की बर्बादी कम हो। यह अपील हर जगह नहीं हो सकती, इसलिए हमने ये चूज़ किया। हमारी प्रॉब्लम है कि हर रोज़ बहुत सा खाना वेस्ट हो रहा है, जैसे शादी में, फंक्शंस में लोग हद से ज़्यादा खाना लेते हैं और उसको फिर वेस्ट कर देते हैं, जो भूखे लोग भी नहीं खा सकते और जिनको एनिमल्स भी नहीं खा सकते क्योंकि वो ख़राब हो जाता है। इसलिए हमने इसका सोल्यूशन सोचा। ये है हमारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन, प्रेशर सेंसिटिव थाली। इसमें हमने एक लिमिट सेट की है। अगर कोई भी इस लिमिट से ज़्यादा अगर इसमें कोई फूड रखता है तो ये बजर साउंड क्रिएट करती है, जिसकी वजह से उसे एम्बैरेसमेंट फील होती है। ये अगर कोई व्यक्ति है उसको और ज़्यादा खाना है तो कैसे वर्क करेगा? हमने इसमें जैसे कि एक लिमिट सेट की है तो एक बार में तो उतनी ही लिमिट का खाना इसमें डाला जा सकता है, लेकिन अगर कोई व्यक्ति दोबारा खाना खाना चाहता है तो वह एक बार अपना खाना खत्म करके दोबारा इसमें एक लिमिट का खाना डाल सकता है। इससे क्या बेनिफिट होगा हमारे लिए? इससे बेनिफिट हमारा ये होगा कि जो लोग होंगे वो अपनी थाली में मतलब एक्स्ट्रा फूड नहीं रखेंगे, जिसकी वजह से फूड की वेस्टेज कम होगी और ये मतलब इको फ्रेंडली भी है। ये इको फ्रेंडली कैसे है? ये प्लास्टिक की प्लेट्स की तरह नहीं है, हम इसे दोबारा यूज़ कर सकते हैं, जिसकी वजह से प्लास्टिक का कचरा भी कम होगा और हम ये तो या तो स्टील की होगी या फिर सिरेमिक प्लेट्स होंगी, जिसकी वजह से प्लास्टिक का यूजेज भी कम होगा और जो कचरा होगा वो भी कम होगा। इसलिए हम आपसे अपील करते हैं कि जहाँ पर गैदरिंग होती है जैसे मैरिज पैलेसेस, कैंटीन्स, पार्टीज, वहाँ पर हमारी प्रेशर सेंसिटिव थाली का यूज़ करें जहाँ पर खाना कम से कम वेस्ट हो। अब आपकी थाली और आपकी जिम्मेदारी। भोजन बचाओ, भविष्य सजाओ। Think before you fill, eat without spill. food is a blessing, don't turn it into a waste. Waste less today, feed more tomorrow.